हाथी ने बचाया कपिला वन में चिंकु खरगोश का परिवार रहता था पूरा परिवार एक साथ ही दिन भर खेलता कूतता रहता था कहीं खूमने जाते तब भी एक साथ ही जाते थे एक दिन चिंकु अपने परिवार के साथ जंगल में खूम रहा था उसी समय शेर भी शिकार के लिए घूम रहा था चिंकू ने देखा कि शेर दबे पाऊं उनकी ओर आ रहा है यह देखकर वह सारी खरगोशों के साथ भागा भागते भागते सारी खरगोश एक तलाब किनारे पहुँचे तालाब में एक हाथी पानी पी रहा था चिंकू ने हाथी से कहा दादा हम सबको बच्चाओ एक शेर हमारा पीछा कर रहा है हाथी ने खरगोशों को अपनी पीठ पर बिठा लिया इतने में शेर भी वहाँ आधम का हाथी ने अपनी सून में पानी भरा उसने पानी की बोचार शेर पर दे मारी शेर खबरा गया और वहाँ से भाग निकला शेर के जाते ही हाथी ने खरगोशों को पीठ पर से उतारा चिंकू ने हाथी को कहा दादा जान बचाने के लिए हम सदा आपको याद रखेंगे